Fire is on. Back glass damage. Front glass okay. Back damage. इसमें ग्लास लेके आओ ज़्यादा से मोबाइल को मैंने क्या कहा था ऐसे पकड़ो चलो यहाँ से ऐसे पकड़ो आप उधर ही बैठो ना आप उधर ही बैठो शेड पड़ रहा रोशनी का इसकी वजह से थोड़ा सा उधर हो गया वाली हाँ सीधा करो सीधा से पकड़ो क्या हो गया इजीली हो जाओ भाई छोड़ दो पकड़ो कह रहे तो मसला नहीं होने का काम करो 2 मिनट एडिट कर दो इधर से आगे पकड़ लो मैंने हाथ से यहाँ से आराम कर लो बड़ा सही हो आ गया दूल्हा डेमो वाला तो बढ़िया है सही है मेमोरी फुल हो जाए तो बताना थोड़ा काम चल रहा है क्या कर रहे हैं कई बार देखना सेट वो चार्ज हुआ तो दे दो इनको हो गया चार्ज हैं बस दे दो तो 2 मिनट बात करता हूँ एक जवाब दोगे खाली हाँ कौन सा
आ रही ना बाबा? भाई एक सेकंड, भाई एक सेकंड। चलो भाव में आ रही है ना? एकदम डालो बस। हाथ पकड़ना। ये बोल के यार। अरे आप तो बताओ। ओ मारो देखो उठा गया तोड़ने का। ये बंद कर दो हिट। चढ़ाना है ना? देखना वीडियो बन गई। देखना भाई वीडियो को। पूरे 300 पूरे 300 ना भाई।
सारी फंगियां नहीं तो देखो ये काला सब काम बनाएंगे स्टॉप कर दो मेमोरी फुल हो जाएगी रेडी हो जाएगा स्टॉप कर दो